दोस्तों जब आप अपने फ़ोन से किसी को कॉल करते हो तो आपके पास आवाज़ आ नहीं रही है या फिर आपकी आवाज़ आगे जा नहीं रही है, तो इस प्रॉब्लम को किस प्रकार से ठीक कर सकते हैं चलिए जानते हैं दोस्तों इस वीडियो में। तो इसके लिए दोस्तों आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग को ओपन करना है। सेटिंग ओपन होने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ऐप के नाम से एक बटन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको दिखाई देगा मैनेज ऐप या ऐप मैनेजमेंट या एप्लीकेशन मैनेजमेंट। ठीक है दोस्तों, आपको उस पर क्लिक करना है और उस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको एक बटन देखना है, फ़ोन के नाम से मिलेगा जिस पर डायलर लिखा होगा या फिर डायलर का आइकॉन बना होगा। ठीक है दोस्तों, जिससे आप कॉल लगाते हो। ठीक है दोस्तों, आपको यहाँ पर फ़ोन के नाम से मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको इसे फोर स्टॉप करना है। फोर स्टॉप करने के बाद दोस्तों आपको इसे थोड़ा नीचे स्क्रॉल करना है, यहाँ पर आपको मिलेगा स्टोरेज एंड यूजेज या फिर स्टोरेज एंड कैसेज। ठीक है दोस्तों, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से क्लियर डेटा बटन पर क्लिक करना है और ओके कर देना है। ठीक है दोस्तों, ये आपको ओके हो गया है। अब आपको बैक करना है। बैक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर मिलेगा फ़ोन मैनेजर या फ़ोन सर्विस। ठीक है दोस्तों, आपको इस पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको इसे फोर स्टॉप करना है। ठीक है, फोर स्टॉप कर देना है और आपको स्टोरेज एंड यूजेज बटन पर क्लिक करना है। ठीक है, फिर दोबारा क्लियर डेटा आपको यहाँ से कर देना है। ठीक है दोस्तों, अब आपको थोड़ा सा बैक करना है और यहाँ पर आपको एक और बटन देखना है जिसमें लिखा हुआ सिस्टम लॉन्चर। ठीक है दोस्तों, ये देखिए सिस्टम लॉन्चर, इस पर क्लिक करना है और इसे भी एक बार फोर स्टॉप कर देना है। ठीक है दोस्तों, फोर स्टॉप करना है और स्टोरेज एंड यूजेज बटन पे क्लिक करना है और क्लियर डेटा बटन पर क्लिक करना है, ओके कर देना है। ठीक है दोस्तों, इतनी सेटिंग होने के बाद आपको बैक करना है। बैक करने के बाद आपको दोबारा अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग में आना होगा। ठीक है, और सेटिंग में आने के बाद आपको दोबारा से एक सेटिंग करनी होगी, यहाँ पे मिलेगा मोबाइल नेटवर्क। ठीक है दोस्तों, आपको इस पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद आपको उस सिम को सिलेक्ट करना है जिससे आप कॉल कर रहे हो और आपकी कॉल की जो आवाज़ है आ या जा नहीं रही है, तो उस सिम को सिलेक्ट करिए, उस पर क्लिक करिए और यहाँ पर आपको दिखाई देगा प्रिफर्ड नेटवर्क टाइप। ठीक है दोस्तों, इस पर क्लिक करिए और यहाँ पे आपके मोबाइल फ़ोन में अगर 5G होगा तो 5G दिखाई देगा, 4G दिखाई देगा, अगर LTE है तो LTE दिखाई देगा। ठीक है दोस्तों, आपको यहाँ पर 4G या LTE को सिलेक्ट कर लेना है। ठीक है दोस्तों, अब आपको यहाँ पर नीचे एक बटन दिखाई देगा कैरियर के नाम से, इस पर क्लिक करिए। अगर ये ऑटो सेलेक्ट ऑन है तो इसे एक बार ऑफ कर लीजिए। ठीक है दोस्तों, ऑफ करने के बाद ये ओके करेगा, ओके के लिए बोलेगा। अब आपका मोबाइल नेटवर्क सर्च करेगा जो आपके नज़दीक में बढ़िया नेटवर्क है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर वो आपका मोबाइल नेटवर्क सेलेक्ट हो जाएगा। सेलेक्ट होने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ऑटो सेलेक्ट को ऑन कर देना है। ठीक है, ये आपका ऑन हो गया है। अब आपको बैक करना है। बैक करने के बाद दोस्तों आपको अपने मोबाइल फ़ोन में एक बार फ्लाइट मोड लगाना है। ठीक है दोस्तों, फ्लाइट मोड लगाने के लिए आपको देखिए कनेक्टिविटी पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको मिलेगा एरोप्लेन मोड, इसको ऑन कर दीजिए। ठीक है दोस्तों, ऑन करने के बाद इसे ऑफ कर दीजिए। अब आपको अपने स्मार्टफोन को एक बार रीस्टार्ट करना है, यानी कि पावर ऑफ करना है। पावर ऑफ करके ऑन करिए। पावर ऑन होने के बाद दोस्तों आपको चेक करना है कि आपका ऊपर पर नेटवर्क आ रहा है या नहीं आ रहा है। नेटवर्क आने के बाद आपको अपने मोबाइल फ़ोन से कॉल करना है और कॉल करने के बाद आपकी आवाज़ जाने और आने लग जाएगी। तो आशा करता हूँ दोस्तों आप समझ गए होंगे कि अगर आपके मोबाइल फ़ोन में कॉल करने पर आवाज़ जा या आ नहीं रही है तो आप उसे किस प्रकार से फिक्स कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए।